मुअज़्ज़ज़ मेहमानान ग्रामी, इंशाल्लाह थोड़ी देर में हम बाचा खान इंटरनेशनल एयरपोर्ट पेशावर पर उतरने वाले हैं। बराए मेहरबानी हिफाजती बंद बांध लें, नशिस्त की पुरस्तीदी रखें, तमाम इलेक्ट्रॉनिक आलात और मोबाइल फ़ोन बंद कर दें। तंबाकू नोशी बशमूल इलेक्ट्रॉनिक सिगरेट का इस्तेमाल ममनू है। इस बात का इत्मीनान कर लें कि आपका दस्ती सामान हैंड ट्रैक में रख दिया गया है। एक बार फिर याद दहानी कराई जा रही है कि हंगामी हालत में जहाज़ से बाहर निकलने के रास्ते जहाज़ के पिछले हिस्से में भी मौजूद हैं। आपकी तवज्जो का शुक्रिया। Honorable guests, inshallah we will shortly be landing at BACHA International Airport, Peshawar. Kindly fasten your seat belt, bring your seat back to an upright position, close your meal table and keep the window shutter open. Switch off all electronic devices and mobile phones. Smoking, including electronic cigarettes, is prohibited. Please ensure that you take your all hand baggage which is stored in the hat rack. Once again, it is reminded that the emergency exits are all